Next question is from Vikram Uppal. Doctor, what is significance of high CRP 200 for COVID positive patient, 76-year-old with high fever and cough? ये मेरा दोस्त है, उसके पापा को आज सुबह ही एडमिट किया गया हॉस्पिटल में, so he just wants some clarification. डॉक्टर नीरज, अगर 200 है, अगर इनका जो रेंज रहता है इट शुड बी लेस देन 5 CRP, तो डेफिनेटली काफी ज्यादा बढ़ा हुआ है और ही नीड हॉस्पिटलाइजेशन, क्योंकि 76 एज है, साथ में हाई ग्रेड फीवर चल रहा है, कॉफ चल रहा है, तो डेफिनेटली अर्जेंटली ही नीड हॉस्पिटलाइजेशन. और सॉरी, हॉस्पिटल में ही है, हॉस्पिटल में ही है, तो उसमें डॉक्टर्स टाइम टू टाइम इनका CRP रिपीट करते हैं. साथ में CRP से ये पता लगेगा हमें कि डिजीज प्रोग्रेसिव है या डिक्लाइनिंग फेज में है, क्या स्टेज चल रहा है. उस कंडीशन में इनकी ऑक्सीजन रिक्वायरमेंट कैसी रहती है, मतलब सैचुरेशन कैसा रहता है, ऑक्सीजन रिक्वायरमेंट है, ये बढ़ रही है नहीं, तो उस टाइम पे हम CRP वैल्यूज को CRP वैल्यू हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है डिजीज प्रोग्रेशन के लिए. तो उस कंडीशन में हमें तो CRP देखना है. अगर HRCT की ऑक्सीजन रिक्वायरमेंट बढ़ रही है तो HRCT हमें रिपीट करना होगा, और स्टेरॉइड एज पर डॉक्टर कंटिन्यू करने होंगे. दिस इज अभी हम जो हॉस्पिटल में कर रहे हैं CRP, उसमें हम लोग मेन इंडिकेटर रख रहे हैं. अगर CRP इंक्रीजिंग ट्रेंड में मींस डिजीज प्रोग्रेसिंग. सो शैलेंद्र, ये साइटोकाइन स्टॉर्म फेज में लग रहे हैं ये पेशेंट, आई थिंक. तो अच्छा है कि वो समय से हॉस्पिटल पहुंच गए हैं. और जैसा मैम ने बोला, आई थिंक ये वो पेशेंट है जिसमें हमें सब कुछ इन्वेस्टिगेट करना है, सब कुछ ऑब्जर्व, चाहे वो सैचुरेशन है, चाहे वो ऑक्सीजन थेरेपी है, चाहे CT स्कैन है, चाहे स्टीरॉइड्स हैं, चाहे एंटीकोएगुलेंट्स में भी अगर डी डाइमर देख के. सो ये पेशेंट्स में हमें हर चीज का ख्याल रखना है, क्योंकि इस समय ये हाई रिस्क वाले फेज में है. Okay. Hope Vikram, you've got the answer.